لله الذي خلق الأرضين والسماوات والصلاة والسلام على محمد صاحب المعجزات وعلى آله وأصحابه ذوي الكرامات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب صدق الله مولانا الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين گرامی منزلت عوام اہل سنت حاضرین و ناظرین و سامعین ذوی الاحتشام اج دے خطاب اندر تساں احباب دی پرزور فرمائش اور خواہش دے مطابق میں اللہ دے پیارے انبیاء و مرسلین دی جماعت وچوں ایک پیارے نبی حضرت جناب سیدنا یوسف علیہ السلام دے خاندان دا حصہ حضرت جناب سیدنا ایوب علیہ السلام دا ذکر خیر چھیڑنا چاہنا چونکہ حضرت یوسف علیہ السلام دا قصہ بہت لمبا ہے او دے واسطے چار پنج چھ جمعے چاہی دینے وعدہ ریا فرمائشاں بہت زیادہ نے انشاءاللہ العزیز جو ہی موقع ملیا اس عنوان تے بھی گفتگو ہوئے گی اج دے خطاب اندر حضرت ایوب علیہ السلام دا ذکر خیر کرن دا ارادہ ہے آپ جناب علیہ السلام دا اسم گرامی ایوب اور لقب صابر صبر کرن والا ایو جیا صبر کر کے وکھایا کہ صبر ایوب رہندی دنیا تک مثال ہو گیا کاری صاحب تھوڑی جی آواز کھول دیو میں تو انہوں خود ہی منع کیتا سی پر اگر اس طرح دی آواز رہی تو پھر طبیعت بھی میری تواڑے سامنے میں پھر میرے سامعین محظوظ نہیں ہو سکنگے تو اسی کھول کے چلاو جس طرح پچھلے جمعیان سے چلان دیو کوئی ایسی گل نہیں ریکارڈنگ تواڑی صحیح ہو گئی حضرات توجہ ہے سب دیو حضرت جناب سیدنا ایوب علیہ السلام آپ دے والد گرامی دا نام ام وس علیف میم واؤ سواد ایک کولے مفتوح واؤ نال ام وس واؤ دی زبر نال اور دوسرا کولے میم دی پیش اور واؤ دی جزم نال اموس اے بابا جی جڑے ام وس نے حضرت ایوب علیہ السلام دے والی دے گئے
گرامی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دے بیٹے اسحاق اسحاق علیہ السلام دے بیٹے عیس عیس دی اولاد وچوں عیس اور یعقوب علیہ السلام اے دوویں جڑواں پیدا ہوئے سن چونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام انہاں تو بعد وچ تشریف لے آئے اس واسطے آپ یعقوب کہلائے عقب وچ آن والا پیچھے آن والا عیس دی اولاد وچ اللہ نے بادشاہت رکھی اور اسحاق دی اولاد وچ اللہ نے یعقوب علیہ السلام دی اولاد وچ اللہ نے نبوت رکھی چنانچہ جتنے بنی اسرائیلی پیغمبر گزرے نے اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام دا اسم گرامی ہے اس سارے حضرت یعقوب علیہ السلام دی آل اولاد وچ حضرات عیس اور یعقوب دوویں بھرا نے عیس دی اولاد وچوں ایوب علیہ السلام اور یعقوب دے پتر یوسف علیہ السلام سادہ لفظاں چ انج سمجھو کہ یوسف اور ایوب علیہ السلام اے دوویں ایک دوسرے دے چاچیوں تائیوں پتر نے بھرا نے لگدے چاچیوں تائیوں چاچا زاد تایا زاد چاچیوں تائیوں بھرا لگدے حضرت جناب ایوب علیہ السلام دی والدہ ماجدہ صلاۃ اللہ علیہا دا تعلق حضرت لوط نبی علیہ السلام دی اولاد نالے اور آپ دی ایک بیوی جدا ذکر بار بار آپ دی داستان درد وچائے گا انہ دا نام رحمہ اے حضرت یوسف علیہ السلام دی پوتی ہے یوسف علیہ السلام دے بیٹے افرائیم دی اولاد وچوئے حضرات جناب ایوب علیہ السلام آپ دا حلیہ بیان کرن لگا کیونکہ جدوں میں کسے بندے دی گل بات کریے کسے بندے دی ہسٹری سنائیے سوانح حیات پڑھیے تے اُدا خاندانی پس منظر بیان کرن تو بعد پھر اُدا حلیہ بیان کری دے پھر اُدی سیرت بیان کری دیئے آو تکو حضرت ایوب علیہ السلام دی صورت کیسی ہے اور سیرت کیسی ہے تے اے جڑی گل کرن لگا کولو نہیں کرن لگا نبی کریم علیہ السلام دے صحابہ دا دیدار کرن والے تابعی جنہ دا نام حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالی عنہ اینا دی زبانی حضرت ایوب علیہ السلام دی صورت اور سیرت سنانا چاہنا ماں تے ایک گل یاد رکھنا تابعی نے بھی جڑی گل کیتی یہ کولو نہیں کیتی سرکار دے صحابہ کولو سن کے کیتی ہے تے سرکار دے صحابہ بھی گل کولو نہیں کر دے حبیب خدا کولو سنیاں کر دے نے حضرات دے گرامی یا پھر ای ہوئی بندہ کتب سماویہ دا حافظ بھی یہ تیالے میں کیا جا سکتا یا پھر حضرت کعب احبار نے گل حضور دے صحابہ کولو مصطفیٰ کریم علیہ السلام دی سنیاں کیتی ہوئے گی یا اللہ دی یا سماوی کتابہ وچو پڑھ کے کیتی ہوئے پر گل بڑی مزے دار تے دلچسپی والی توجہ تین حماد نل سماعت کرنا امام اجل امام ابو عبداللہ محمد بن عبداللہ نیشہ پوری المعروف امام حاکم رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کی کتاب المستدرک الصحیح کتاب ذکر الانبیاء باب ذکر ایوب علیہ السلام دے اندر اے پہلی روایت موجود ہے جڑی پڑھ کے سنانا چاہنا کلیجیاں چھنڈ پانا چاہنا دب کے بول دیو سبحان اللہ حضرات تیگی رمی توجہ تینہ مادنل تابعید قول سماعت کرنا انکا بن رضی اللہ تعالی انہو کالکان ایوب بن امواسا علیہ السلام نبی اللہ السابر اللہ جلب علیہ ابلیس علیہ سبیلا فعلق اللہ جل جلالہ علی ایوب السکیر
हजरत जनाबे काबुल अहबार रिवायत कर देने लोगो, हजरत जनाबे सैयदुना अय्यूब अलैहिस्सलाम दी सूरत सुनो, आप जनाब दी सीरत सुनो, कहने ने काना अय्यूब बिनु अमवसा नबी अल्लाह साबिर, हजरत अय्यूब बिन अमवस अलैहिस्सलाम अल्लाह दे सबर करन वाले नबी ने, सबर करने वाले नबी ने कैसा सबर करके दिखाया, वो एक कियामत तक दे साबिरां नूं भी प्यार आ गया, खुद सबर नूं भी प्यार आ गया। अगे नक्शा खिंच देने कहंदे ने कैसा सबर कीता, अल्लज़ी जलब अलैहि इबलीस इलैहि सबीला फअल्कल्लाहु अलस्सबर वस्सकीनाता अला अय्यूब सबर वस्सकीनाता अला बलाइहिल लज़ीब तलाहु। कहंदे ने इबलीस ने अल्लाह दी इजाजत नाल जड़ियां मुसीबतां हजरत अय्यूब अलैहि सलाम ते सुटियां ऐसियां सन के पहाड़ां ते वी ओ मुसीबतां नाज़िल हुंदियां, पहाड़ रेजा रेजा हो जाते, पर जो इबलीस ने तबाही मचाई अल्लाह के प्यारे नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम नो अल्लाह ने सकीना भी अता की, सुकून भी अता किया, तमानियत ते इत्मीनान भी अता किया और सबर भी अता किया, हत्ता के हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दे हर हर बाल दे थले सबर दे पहाड़ पैदा कर दिते आली वकार हजरत, ताई ते फिर इबलीस ने मुसीबत सुटिया, अल्लाह दे प्यारे नबी अय्यूब ने सबर करके दिखाया, दिल आखिर होया कि शैतान हार गया, अब्दे रहमान जित गया, शैतान नु शिकस्त दा सामना करना पया, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नु अल्लाह ने जिता दिता, आली वकार हजरत फसम्माहुल्लाह, जनाब काब अहबार कहंदे ने हत्ता के ऐना सबर करके विखाया, अल्लाह ने अपने बंदे दा नाम रख दिता निअमल अब्द, क्या ही खूब बंदा, इन्नहु अव्वाब, बेशक ओ रजू करन वाला है। हजरत के अल्लाह दे कुरान पाक दे अंदर भी सेंटेंसेस मौजूद ने, अगले जाके आखिर ते वजाहत करांगा, अगर वक्त ने तबीयत ने साथ दिता ते जरूर एक्सप्लेन देके जावांगा। नबियां दे सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पहले आने वाला ये सबर करने वाला नबी किड्डी शान वाला है, सरकारे दो आलम अलैहिस्सलाम दी उम्मत दा ताबेई कहंदे अल्लाह ने एदी शान लिख दी, लोगो निअमल अब्द, क्या ही खूब बंदा है, रजू करने वाला। कहंदे ने आओ हुण सूरत दा हाल सुनावा, काना रजुलन तवीलन, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दा कद लंबा सी, और लंबा कद मर्दानगी और वजाहत दी निशानी समझिया जांदा है, मर्दां वास्ते लंबा कद खूबसूरती ते हुस्न जमाल दी अलामत समझिया जांदा है, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दा कद लंबा, हुण कलेजे ते हथ रखी पहाड़ा नालो वड्डा जुमला बोल के चलना वा, हजरत काब अहबार कहंदे ने वासी अल आई नहीं, अय्यूब पाक दियां अखां मोटियां मोटियां ने, महबूब की तारीफ करता है सब तो पहले जुल्फां ते अखां दा जिक्र शुरू करता है, और किसी ने क्या खूब आखिया है ना कि तेरे जैसे नैनो वाले साहिल पे जब होते हैं लहरें शोर मचाती हैं, लो आज समुंदर डूब गया,
हजरत गिरामी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दियां अखां मोटियां मोटियां बल्कि एक अजीब गल मैं ते किताबां चो पढ़ के आया वा वकान अला जबीनी मक्तूबुन अल मुबतला असाबिर आप दे मत्थे उत्ते कुदरत दे कलम ने लिखिया होया सी ए अल मुबतला है ए जना असाबिर यानी सबर करण वाला भी है ऐसा सबर करण वाला जिन्हों बार बार आजमाया गया है हर आजमाइश विचों सौ बटा सौ नंबर लैके कामयाब ते कामरान होया है हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अरी दा सदरी आप दा सीना चौड़ा है कसीर अल उनुकी और आपकी गर्दन छोटी है सीना चौड़ा गलीज असा कई नी वसा इदई नी पिंडलियां और कलाइयां मजबूत ने सख्त ने इते आपकी सूरत बयान की थी अगे आपकी सीरत किंज बयान करदे ने कहंदे ने कान युतिल अरामिला हर वेले लिबास मुहैया करन वाले कान जाहे तन्नासी हल्लिल्लाही प्यारे अय्यूब पैगंबर अलैहि सलाम अल्लाह दे रस्ते विच जिहाद भी करन वाले सन और अल्लाह दे नाम दा होका ला के अल्लाह दी मखलूक नू अल्लाह दे दरबार ते वापस मोड़ के लियाण वाले सन। हजरात जनाबे अय्यूब अलैहिस्सलाम आप दी सूरत भी सोहनी और सीरत भी सोहनी सबर ऐसा करके दिखाया। हजरात अल्लामा इब्ने असाकिर अलैहि रहमत दी तारीखु मदीना ते दमिश्क अंदर ए हदीस पाक मौजूद है। मेरे नबियां दे सरदार ने इरशाद फरमाया लोगो इदा काना यौमुल कियामा जदो कियामत दा दिन होवेगा ना अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह दे दरबारे दरबार विच हाजिर होणगे। सरकार फरमांदे ने काना अय्यूब सय्यिदु साबिरीन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम सारे सबर करन वालियां दे सरदार बन के आणगे। लेकिन हजरत गियामी अय्यूब अलैहिस्सलाम ते सारे सबर करन वालियां दे सरदार बन के आणगे पर मेरे नबी दे सरदार नहीं आणगे क्योंकि मेरा नबी अय्यूब दा भी सरदार है। मेरे नबी ते अय्यूब अलैहिस्सलाम दे भी सरदार ने क्योंकि मेरे महबूब ने खुद नक्शा खिंच दिता है। सही इब्ने हिब्बान विच हदीस पाक मौजूद है। मुस्नद अबी याला विच भी फरमाने मुस्तफा मौजूद है। शहनशाह आलम ने इरशाद फरमाया लोगो आना सय्यिद वलद आदम फिद दुनिया व फिल आखिरा लोगो मैं औलाद आदम का सरदार वा आदम सारी नस्ल दा सरदार दुनिया विच भी मैं आमिना दा लाला आखिरत विच भी मैं अब्दुल्ला दा चन होवांगा दुनिया विच भी मैं औलाद आदम दा सरदार आखिरत विच भी मैदाने हशर विच भी औलाद आदम दा सरदार मैं होवांगा ताई ते असी कहने अय्यूब तो सारे नबी मोहतरम है मगर सर्वदे अंबिया। अज मैं थोड़ा बोलना है तुहानू बहुता बुलाना है सर्वदे अंबिया उदार कर लो अगले जुमे सेहत सही होगी तो फिर मैं तुहानू सहमत नहीं देवांगा फिर मैं कल्ला पढ़ांगा अज मेरा साथ देवो सर्वदे अंबिया सर्वदे अंबिया सारिया ने कहना है सर्वरे अंबिया यूं तो सारे नबी मोहतरम हैं मगर सर्वरे अंबिया तेरी क्या बात है रहमत तो जहां तेरी जात है ऐ हबीबे खुदा ऐ हबीबे खुदा ऐ हबीबे खुदा
हजरत गिरामी हजरत अय्यूब अलैहि सलाम ने अल्लाह ने सारिया चीजा तो नवाजे है। बकरियां आप दियां बेशुमार, भेड़ां आप दियां बेशुमार, गावां ते मज्जां बेशुमार, ऊंट बेशुमार ने, रकबे किन्ने ने ते आप भी नहीं पता कि कितने मुरब्बे जमीन दे ने। हर तरफ लहलहांदे होए जरखेज खेत आप दी मिलकियत ने। हजरत गिरामी मुफस्सरी ने किराम लिखते ने कि इस गल तो अंदाजा लगाया जा सकता है हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दे मुरब्बे ते खेत ते लहलहांदियां होईयां खेतियां कितने एक रकबे ते होणगियां। लिखते ने कि हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दियां जमीना विच वाई करन वास्ते हर वेले 500 टगियां दियां जोड़ियां तैयार रहिंदियां ने। उची बोल दियो यार, 500 बोलदा दियां बैलां दियां जोड़ियां हवा वक्त तैयार रहिंदियां ने। 500 गुलाम हर वेले खेती बाड़ी करदे रहिंदे ने। हर हर मौसम दे अंदर आप दियां बेशुमार फसलां हजरात गिरामी पक के जदों गोदामां विच आउंदियां ने, अल्लाह दा नबी लंगर खोल देंदा है। भुखियां नूं कपड़े लिबास, भुखियां नूं खाने मिलदे ने, नंगियां नूं कपड़े मिलदे ने, यतीमां दे सिर उत्ते अल्लाह दे प्यारे नबी अय्यूब दस्ते विलायत दस्ते नबुवत रखदे ने। हजरत गिरामी बेवा औरतां दे चूले हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दे तोहफ़ियां नाल जलदे ने। सदके जावां यार, अल्लाह करीम ने माल बहुत अता कीता है, फिर इंसान दी एक ख्वाहिश हुंदी है कि अल्लाह माल देवे ते माल खर्चण वाली औलाद भी देवे। अल्लाह ने हजरत अय्यूब अलैहि सलाम नो तफसीर रूहुल मआनी विच मौजूद है, सत बेटियां दित्तियां ने, सत बेटे दिते ने। हजरत गिरामी सत धियां ते सत पुत्र, हर पासों हजरत अय्यूब अलैहि सलाम सौखे ने। हर दुनिया की चीज आप दे बारगाह विच मौजूद है। हजरत अय्यूब अलैहि सलाम हर वेले अल्लाह दा शुक्र अदा करते रहते ने। जदों रात पैंदी है मुसल्ला बिछा के अल्लाह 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 करते ने, सारी रात इबादत करते ने। जदों चढ़दा है भुखियां नूं खाना, बेवा औरतां दी खिदमत, यतीमां दे सिर दे उत्ते दस्ते नबुवत, सारी रात इबादत विच गुजर जांदी है, फिर सारा दिन अल्लाह दी मखलूक दी खिदमत विच गुजर जांदा है। हजरात एक गल याद रखना, मता कोई समझे मैं नमाजा बड़िया पढ़ना वा, हुण मैं मखलूक के खुदा नाल राबता तोड़ के अल्लाह अल्लाह करां ते मेरा बेड़ा पार हो जाएगा। मता कोई समझे मैं अपने भैणा भरावां दा दिल तोड़ के जन्नत च जा सकना वा। मता कोई समझे मैं दौलत जोड़ जोड़ के खजाने भर के बैंक बैलेंस बना के कोठियां खड़िया करके बस रातां नूं नमाजा पढ़ांगा ते मैनूं जन्नत मिल जाएगी। नाना मेरे दोस्त, अल्लाह दे प्यारे नबी अय्यूब अलैहि सलाम दी सीरत ते अमल करना पवेगा। राती इबादत करनी पवेगी ते दिने मखलूक के खुदा दी खिदमत करनी पवेगी। आरिफां दे सुल्तान ने कमाल तर्जमा नहीं कीती, फरमांदे ने जे रब नातिया ए तो तेया मिलदा ते मिलदा डटवा ए मछियां ए ते जे रब लम्या ए वाला मिलदा ते मिलदा भेड़ा ए ससियां ए सुतिया जुतिया मिलदा ते मिलदा डांदा ए खसिया ते जे रब राती जागिया मिल
बछिया पर रब उलाल मिल दाहो नीता जिना दिया अछिया हज़रत गिरामी जनाबे अय्यूब अलैहिस सलाम दे हर पासे चर्चे ने ओ अल्लाह दा नबी बड़ी सोहनी सूरत वाला बड़ी सोहनी सीरत वाला जे इत्थे इक रिवायत पेश करांगा तफसीर मफातीहुल गैब जिन्नू तफसीर राज़ी भी किया जांदा है तफसीर कबीर भी किया जांदा है इमाम फखरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह फखरे मिल्लत दी किताब है 32 जिल्दां विच किताब है इहदे अंदर हज़रत गिरामी इन्हां आयतां दी तफसीर विच गल मौजूद है जड़ियां मैं दौरान खुतबा पढ़िया ने अल्लाह पाक जदों अपने किसी बंदे नाल प्यार पांदा है अल्लाह फरमांदा है जिबरील मौला जलील हुक्म होवे अल्लाह फरमांदा है इस बंदे नूं सियाण लै अज तों मेरा महबूब है ए जिबरील मेरे इस बंदे नूं पहचान लै अज तों बाद ए मेरा महबूब है। हजरात ए तफसीर कबीर दी रिवायत मैं एथों ही पेश करांगा लेकिन आओ इसी जुमले नूं हक साबित करन वास्ते सही बुखारी किताब तौहीद विचों एक फरमान मुस्तफा भी सुना ले डट के कह दियो حضرات گرامی توجہ تے پیار نال حدیث پاک سماعت کرنا عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا احب اللہ العبد نادى جبریل علیہ السلام ان اللہ یحب فلانا فاحببه فیحبه جبریل علیہ السلام فینادی جبریل فی اهل السماء ان اللہ يحب فلانا فاحبه فيحبه اهل السماء ثم يودع له القبول في الارض او كما قال عليه حضرات گرامی نبیوں دے سلطان ارشاد فرماندے نے لوگو اذا احب اللہ العبد جدو اللہ اپنے کسے بندے نال پیار پاندا ہے نادا جبریل اللہ دا کرم جبریل نو ندا دیندا ہے پکار کے کہندا ہے اے جبریل رب جلیل حکم ہوے اللہ فرماندا ہے ان اللہ یحب فلانن بے شک اللہ نے ایس بندے نو اپنا محبوب بنا لیا ہے جبریل سجدہ کر کے کہندا मौला ये बनाया कि महबूब तू ते मेनू कादे लई दसना है मेरे वास्ते की हुक्म है अल्लाह फरमांदा है फअहबिबहु इहदे नाल तू ही प्यार पाल है जिबरील कहंदे मौला ठीक है सरकार फरमांदे ने फयुहिब्बुहु जिबरीलो जिबरील अमीन ता उसे मलकूत फरिश्तियां दा सरदार भी फिर उस बंदे नाल प्यार पा लैंदा है फयुनादी जिबरील फी अहलिस समाई फिर अल्लाह दी इजाजत अल्लाह दे हुक्म दे नाल जिबरील अमीन आसमान वालियां विच चलान करदा फिरदा है ऐ आसमान दियो बशिदियो सुन लवो इन्नल्लाह युहिब्बु फलानन बेशक अल्लाह ने उस बंदे नु अपना महबूब बना लिया है आसमान दिया मखलूकां कहंदियां ने जिबरील ओनू बनाया ते अल्लाह ने महबूब है सानू कादे लई दसना है जिबरील अल्लाह दे हुक्म नाल कहंदा है फाहिब अल्लाह ते जिबरील दे इस महबूब नु तुसी सारे भी अपना महबूब बना लवो सरकार फरमांदे ने फयुहिब्बुहु अहलुस समाई फिर आसमान दे बशिंदे भी उस बंदे नु अपना महबूब बना लैंदे ने सुम युदाउ लहुल कबूल फिल अर्दी फिर अल्लाह दे हुक्म नाल उस बंदे दियां शोहरतां मकबूलियतां जमीन दे विच भी रख दित्तियां जांदियां ने हजरात गिरामी हुण तफसीर कबीर दी ओ रिवायत जिहड़ी मैं अधूरी छड्डी सी पूरी करन लगा वां नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी उम्मत दा वली
अपनी इस तफसीर कुरान अंदर इन आयतों के थले लिख दे कहिंदा है अल्लाह करीम जो अपने किसी बंदे नाल प्यार पांदा है जिब्रील नूं दसदा है कि जिब्रील इस बंदे नूं मैं अपना महबूब बना लिया है। जिब्रीले अमीन ये राज वाली गल मीकाईल नूं जा दसदे ने मीकाईल राज वाली गल आ सारे मुकर्रब मलकूतियां नूं जा दसदे ने आसमानां दे सारे फरिश्ते जमीन दे सारे फरिश्तियां नूं दस देंदे ने फिर आसमान विच भी अल्लाह दे उस महबूब बंदे दे चर्चे होंदे ने जमीन दे फरिश्ते भी ओहदा ही जिक्र करदे रहिंदे ने। हज़रत गिरामी अय्यूब अलैहिस सलाम ने जदों सोहना किरदार अदा करके विखाया आसमानां विच भी अय्यूब दे चर्चे जमीनां विच भी अय्यूब दे चर्चे शैतान दे पेट विच मरोड़ उठे शैतान नूं इह गल गवारा ना होई। हज़रत गिरामी शैतान दौड़िया आके कहिंदे रब्बा तेरा बंदा हर वेले तेरी इबादत तां करदा है क्योंकि तू इनू हर चीज जो अता कीती है भेड़ां इनू दित्तियां बकरियां इनू दित्तियां ऊंट इनू दित्ते गावां ते मज्जां इनू दित्तियां रकबे ते खेत इनू दित्ते औलाद इनू दित्ती सारा कुछ इनू दित्ता है फिर यह हर वेले तेरे गीत क्यों ना गावे ये चीजा ना होवन ते तेनू सजदे ना करे रब्बे करीम दा करम झूम उठया फरमाया ऐ मलऊन इबलीस असी जानने आ साडा बंदा अय्यूब माल नाल नहीं जुल जलाल नाल प्यार करदा असी आले मुल गैबा असी जानने आ साडा प्यारा नबी अय्यूब इहदी नजर विच औलाद दी अहमियत नहीं साडी याद दी अहमियत अगर इहदे कोल रकबे ना वी होवण इहदे कोल मज्जां गावां ना वी होवण इहदे कोल टौरां ना वी होवण इहदे कोल शोहरतां ना वी होवण इह फिर वी साडा ही रहेगा साडा ही रहेगा। इबलीस कहण लगा नहीं नहीं रब्बा मैं नहीं उह मन्नदा इह सारियां चीजां अगर इहदे कोलों खो लवें ते इहदे कोलों वापस लै लवें फिर इह तैनूं सजदे नहीं उह करण वाला फिर इह तैनूं भुल जाएगा। रब्बे करीम जल्ला शानहू ने फरमाया ए इबलीस जा असी भी अपने बंदे दा इम्तिहान लै लैने आ असा अपने बंदे नूं औलाद दित्ती माल दित्ता ते आजमा लिया साडा बंदा शुक्र करदा रहा शुक्र दे मैदान विच कामयाब हो गया जा असा तेनूं इख्तियार देने आ इहदे कोलों सारा कुछ खो लै फिर भी वेखी सबर दे इम्तिहान विच कामयाब होवेगा। अल्लाह हजरत गिरामी इबलीस नूं अल्लाह ताला ने इख्तियार दे दिता पढ़े लिखे ते सेंसिबल अहबाब बैठे हो यूनिवर्सिटियां ते कॉलेजां दे तलबा बैठे हो। हजरत इक गल याद रखना अल्लाह अपने नबियां उत्ते शैतान नूं इख्तियार देंदा शैतान दा बस अल्लाह दे नबियां ते चलदा। तुसीं पुछोगे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम उत्ते अल्लाह ने इबलीस नूं इख्तियार क्यों दे दिता क्योंकि हजरत अल्लाह ताला दुनिया नूं इह गल विखाणा चाहुंदा सी वैसे ते असीं शैतान नूं अपने महबूब नबियां तों परे ही रखिआ है लेकिन अगर अगर इह ज़ालिम ज़ुल्म ते उतर भी आवे असीं इहनूं इख्तियार दे भी देईए साडे नबियां नूं मंज़िले हिदायत तों भटका सकदा ज़्यादा हिदायत तों भटका सकदा साडे सोहणे नबियां नूं गुमराह कर सकदा। हज़रत गिरामी इबलीस नूं अल्लाह ताला ने इख्तियार अता की इबलीस आया हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अपने डेरे ते रात दे वेले सरब सजूद ने इबलीस दौड़िया जाके हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दे बागात जड़े के पक के तैयार ने शाखा उत्ते फल पक के झूले झूल रहे ने ते टुटण वास्ते बेकरार ते बेचैन ते तैयार ने आके इबलीस ने सारे बागां नूं अग ला दित्ती एक एक फूल जल के खाक हो गया एक एक फल सड़ के सवा
तबाह हो गया, दरख्त जमीन बोझ हो गए, खाक किस्तर हो गए, शैतान दौड़िया लहलहांदे होए ताहते निगाह नजर आने वाले खेतां विच फूक मारी, अग ला दी, सारे खलियान सारे सारे गोदाम आने वाहिद विच सार के सवा कर दिते। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दे कोल आ गया अल्लाह दा प्यारा नबी, सिर सजदे विच रख के सुभाना रब्बी अल आला, सुभाना रब्बी अल आला दे तराने अला परे आए। करीब खलो के इबलीस एक इंसान दी सूरत बना के बागबान दे गैता पिछाया, आके कहंदा अय्यूब तैनू इबादतां दे नशे चढ़े हुए ने, तू जद याद विच मस्त है उन्हें तेरा सारा माल लुट लिया है, ओए जिन्हें तेनू सारा कुछ दिता सी उन्हें तेरे कोलों वापस छीन लिया है, तेरे गुल सड़ गए, फल सड़ गए, दरख्त सड़ गए, हर पासे सवाई सवाए, हर पासे खाक ही खाक उड़दी नजर आ रही है, उधर वेख तेरा सारा माल उजड़ गया है। हजरत जनाबे सय्यदुना अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सिर चुकया, इबलीस वल वेखिया जड़ा इंसान दी शक्ल विच, पुछिया की होया है, इबलीस कहंदा है तेरियां बकरियां मर गईयां, तेरे बैल मर गए, तेरे गुलाम मर गए, तेरे ऊंट मर गए, जिन्हें मारे ने तू उन्हें याद पिया करना है। हजरत अय्यूब दे चेहरे ते मुस्कुराहट आई, लबां ते जुमला आया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अकल वालों के नसीबों में कहां ज़ौक़े जुनून, अकल वालों के नसीबों में कहां, अकल वालों के नसीबों में कहां ज़ौक़े जुनून, इश्क वाले हैं जो हर चीज़ लुटाते गल नहीं, माड़े वक्तों में चंगे बेली भी छड़ जांदे ने, की होया जी अज गला खराब है, अज तुसी भी साथ छड़ गए हो, इश्क वाले हैं जो है ची, बहुत शुक्रिया, सलामत था कयामत रवो। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दे चेहरे ते माना खेज मुस्कुराहट आ गई, शैतान चूंकि इंसान दी शक्ल विच आया सी, आप फरमान लगे होए बागबाना इहदे विच अफसोस करन दी केड़ी लोड़ है, ये सारा कुछ उन्हें दिता सी, जिन्हें दिता सी वापस लै गया, एडे विच रोन वाली गम करन वाली केड़ी गल है, ओ जिन्ने सारा कुछ अता कीता सी उन्हें वापस ले लिया है। हुण जिहड़ा जुमला बोलन लगा दिल ते सट लाण वाला जुमला ही, जे इस जुमले ते अमल हो गया इंशाल्लाह कदी अख चथरू ना आणगे, कदी ना तड़पेगा, कदी महरूमी दे एहसास दा शिकार ना होवेगा। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम मुस्कुरा के कहंदे ने, ओए बागबानो ए ते होर चंगा हो गया, हर वेले बागां दा फिक्र रहंदा सी, खेतां दा फिक्र रहंदा सी, चल फिक्र मुका, उन्हें अमानत दित्ती सी, अमानत लई, अमानत दी हिफाजत जिम्मेदारी भी लै लई, हुण फिक्रां मुक गईयां, हुण रज के बेफिक्र होके उहदे फिक्र विच डुब्बे रहा करांगे। जरा मैं लफ्ज फिक्र बोलिया है, दो मरतबा बोलिया है, जरा लास्ट मरतबा फिक्र का लफ्ज बोलिया है, इस फिक्र तो मुराद सोच है। हजरत गिरामी अय्यूब पाक कहंदे ने, हुण ते बेफिक्र हो गए, और रब गिरदगार अपने महबूब ते महबूब दे फिक्र विच हमां वक्त मुस्तगरक होने की चस आ जाएगी, उहदियां यादां विच डुबण दे नजारे आ जाणगे। आली वकार हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने
के दोबारा नमाज की नीयत बन लई, सिर सजदे विच रख दिता। इबलीस सिर विच सवा पांदा होया दौड़िया दौड़िया ते दूसरा दिन होया, दूसरा इम्तिहान लैन लग पिया। अल्लाह दी इजाजत जो दित्ती सी हजरत अय्यूब अलैहिस सलाम दे धीआं पुत्तर नवासियां नवासे पोतियां पोते नन्ने बच्चे आप दियां बीवियां हजरत एक बीबी रहमह नू कढ़ के सारियां बीवियां सारी आल औलाद इक मकान विच मौजूद सी। इबलीस ने आके पहले जमीन नू हिलाया, जलजला बरपा कीता, फिर जमीन दे उत्ते इमारत दी छत गिरा दी। नन्ने नन्ने बच्चियां दी चीख बुलंद होया, हजरत गिरामी नबी दा सारा खानदान शहादत दा प्याला पी गया। इबलीस दौड़िया जाके हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दे कोल खलो के कहंदा है, अय्यूब तुझे दी इबादत विच मस्त वे, कहने उदे हुक्म तो बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकदा। मैं उन्हें तेरी औलाद भी खो लई हो, तेरे नन्ने नन्ने नवासे नवासियां पोते पोतियां जिन्हां नूं गोद च बिठा के खिलांदा है ते जीना है, सारे चले गए ने। तेरियां धीआं दे खून विच इमारत रंगीन होई पई हो, तेरे जवान कड़ियल पुत्रां दे लहू विच सारी जमीन रंगीन होई पई हो। तेरियां बीवियां भी मर गईयां ने, जिन्हें सारा कुछ दिता सी उन्हें तेरे कोलों वापस लै लिया है। जिदियां इबादतों विच डुबिया होया है उन्हें तेरे ते जुल्म कीता है। हजरत अय्यूब ने अख चुकी, चेहरे ते मुस्कुराहट आई, फरमाया ओए लानतिया परे हो तू इबलीस है। इबलीस कहंदे तुहानूं किंज पता लग गया? फरमाया ओ जिहड़ा मेरे रब नूं ज़ालिम आखे इबलीस ही हो। फरमाया ओए लानतिया दफा हो जा, तू की समझना है कि मैं उदा शिकवा करांगा, मैं उदे नाल नाराज होवांगा? नहीं नहीं, ये सारा कुछ उन्हें दिता सी उन्हें अमानत वापस ले ली, हिफाजत की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी वापस ले ली। अल्हम्दुलिल्लाह हुण ते मैं होर फारिग हो गया वा। नवासे नवासियां पोते पोतियां बीवियां बच्चे बच्चियां सारे चले गए, हुण उन्हां दा भी फिक्र मुक गया, हुण ओदी याद विच रज रज के डुबण दी चस आ जाएगी। ओदी याद विच ओदे फिक्र ते ओदे जिक्र विच रतबुल लिसान होण दा मजा आ जाएगा। हजरत गिरामी शैतान दौड़िया शैतान दौड़िया, हुण तीसरा दिन होया हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दा तीसरा इम्तिहान। इबलीस आया आके हजरत अय्यूब अलैहि सलाम सरब सजदा ने अपना हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दे जाए सजदा ते जाके आप दे नथनियां दे नाल लाया, इन्नी जहर भरी फूंक मारी हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दे पूरे जिस्म विच अग लग गई। इस उत्ते वड्डे वड्डे फोड़े निकल आए, फिंसियां निकल आईयां। हजरत गिरामी सारा कुछ रब्बे करीम जल्ला शानहु दी मर्जी नाल हो रहा है, क्योंकि ओहदा इरशाद इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना। लोगो बेशक तुहाडा माल तुहाडे अंबाल और तुहाडियां औलादां तुहाडे वास्ते आजमाइश ने, ये तुहाडे वास्ते इम्तिहान ने आजमाइश ने। और हजरात दूसरे मकाम ते इरशाद रब्बानी फरमाया वला नबलु वन्नकुम, लोगो बेशक जरूर असी तुहानू आजमावांगे, बिशई इमिनल खौफ कदी खौफ देके डर तारी करके, वल कदी भूख मुसलत करके, व नक्स मिनल अम्बाल कदी माल चो घाटा पाके, वल अनफुस कदी जान लेके जाना दा नुकसान करके, व समरात और कदी फलां विच सामान्य तिजारत विच जमीना विच नुकसान देके असी तुहानू आजमावांगे। ते ऐ कालियां जुल्फां वाले महबूब बशीरी साबिरीन जिन्हां ने सबर किया उन्होंने खुशखबरी दे दे।
ते सबर करने वाले कौन ने अल्लादीना ओ लोग इदा असवाबत हुम मुसीबा जिदो उन्ना वाल कोई मुसीबत था कि उन्ना नुकेर दिये कपड़े नहीं फाड़ दे बाल नहीं नोच दे कंधा च टकरा नहीं मार दे वावेला नहीं कर दे बल्कि कालू कहंदे ने इन्ना लिल्लाही ओए असी सारे अल्लाह दे आ असी सारे अल्लाह दे आ व इन्ना इलैहि राजिऊन और बेशक असी ओदी तरफ ही लौट के जाने बेशक असी ओदी तरफ ही आली वकार हजरत इसे वास्ते पीरे बाहू रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया है ना कि आशिक हूं मैं ते इश्क कमावी ते दिल रखी वांग पहाड़ हे लख लख बदियां हजार उलामे कर जानी बाग बहारा हे मंसूर जय चुक सूली दिते जड़े वाकिफ कुल असरारा हो सजदो सिर ना चुकिए बाहो कौन काफिर के हजारा ते गिरामी जनाबे अय्यूब अलैहिस सलाम ने सबर दा दामन न छड़िया आप दे पूरे जिस्म दे उत्ते फोड़े ते फिंसियां निकल आईयां हत्ता के हजरत गिरामी एक रिवायत विच भी आउंदा है आप दे जिस्म विच कीड़े पै गए बाज मुफस्सिरीन ने इस चीज दा इनकार कीता है वो कहंदे ने कीड़े जिस्म विच पै जाना ऐब ते नबुव्वत ऐब तो पाक हुंदी है लेकिन जमहूर मुफस्सिरीन ने इदे इस बात विच दलायल नकल कीते ने वो कहंदे ने हां हां अगर चे ऐब नबुव्वत ऐब तो पाक हुंदी है पर हजरत अय्यूब अलैहिस सलाम नु ए जड़ी बीमारी लगी है ना दरअसल ए बीमारी नहीं सी अल्लाह दा इम्तिहान सी अल्लाह दा इम्तिहान से लिहाजा आपके जिस्म विच कीड़े पैण वाली रिवायत सही है हजरत गिरामी बहुत सारिया तफसीर दियां किताबां विच इंज लिखिया होया है हजरत अय्यूब अलैहिस सलाम दे पूरे वजूद अकदस दे अंदर ज़ुल्फां तों लैके पैरां दे नाखुनां तक कीड़े पै गए ते कोई कीड़ा हजरत अय्यूब अलैहिस सलाम दे जिस्म तों डिगदा है ना आप उठांदे ने दोबारा जिस्म ते रखदे ने कहंदे ने कुली में रिज़्क इलाही दूर ना जा जड़ा रिज़्क तेनू अल्लाह ने दिता है खा के जावे जड़ा रिज़्क तेनू अल्लाह ने दिता है अपने खालिक दा रिज़्क खान तो बगैर ना जावे हजरत गिरामी एक दिहाड़े हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दे जिस्म तो एक कीड़ा डिगा आपने उठा के दोबारा अपने वजूद नबुव्वत रखिया करीब एक बंदा मौजूद है कहंदे प्यारे अय्यूब हद हो गई सबर दी हद हो गई टॉलरेंस दी हौसलियां दी हद हो गई शिकेबाई ते तहम्मुल दी हद हो गई ऐ प्यारे अय्यूब जो कोई कीड़ा डिगे जिस्म तो जुदा होवे चाहिदा ते एवे तुसी अल्लाह दा शुक्र अदा करो लेकिन तुसी ते उस कीड़े नूं उठा के दोबारा अपने वजूद ते रख लैंदे हो जान सकना मैं वजह की है अय्यूब अलैहिस सलाम दियां चीखां निकल गईयां फरमाया ओए मुस्तफसर ओए इस्तफसार करन वाले बंदे खुदा तू नहीं जानदा कि कीड़े आम कीड़े नहीं ए मेरे महबूब दे भेजे हुए मेहमान ने ए मेरे महबूब ते महबूब ते भेजे हुए मेहमान ने मेरे महबूब ने
अपने मेहमानों नू मेरे वल भेजता है ते हुक्म दिता है अपनिया हड्डिया के दस्तरखान उते बिठा के मेरे मेहमानों नू अपने गोश्त की दावत खिलाओ। लिहाजा मैं अपने मेहमानों की मेहमान नवाजी करांगा, मेजबानी का हक अदा करांगा। हज़रत गिरामी हत्ता के सारा जिस्म हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम दा कीड़िया ने खा लिया। एक दिल बाकी रह गया, एक जुबान बाकी रह गई। दिल विच खुदा दा फिक्र रहिंदा है, जुबान ते परवरदिगार दा जिक्र रहिंदा है। हजरत गिरामी शब रोज उठे गुजरते ने। एक दिहाड़े हजरत जनाबे अय्यूब अलैहिस्सलाम दी बारगाह नबुव्वत दे अंदर हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम दी हाजरी हुई। आपने आके सलाम कीता, अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अल्लाह दे नबी तुहानू सलाम होवे। लेकिन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जुबान न खोली, जवाब न दिता, होंठ बंद रहे, सुकूत तारी रहा। जनाबे जिब्रील समझ गए कोई हिकमत भरिया रावे, आप वापस चले गए। चंद घड़ियां बीत गई, जनाबे अय्यूब अलैहिस्सलाम दी बारगाह च फिर इस जनाबे जिब्रील हाजिर होए। आके सलाम कीता, अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। हजरत अय्यूब मुस्कुराए, वालेकुम या सैयद अल मलाइका। ऐ फरिश्तियां दे सरदार तेनू भी सलाम होवे, अल्लाह दियां रहमतां होवन तेरे उत्ते। जनाबे जिब्रील अमीन कदम चुम के अर्ज करदे ने, ऐ अल्लाह दे साबिर ओ शाकिर नबी, मैनू वजह समझ नहीं आई। मैं चंद सानिए पहले आया सा, मैं सलाम कीता, तुसां जवाब न दिता। सोनिया मैं हुण आके सलाम कीता है, तुसां फट जवाब दिता है, रीजन जान सकना वा। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दे चेहरे दी मुस्कुराहट गहरिया हो गई। फरमाया, जिब्रील किदों तू पहली बारी आया से, तू आके सलाम कीता, मेरी जुबान नू मेरे खुदा दा एक मेहमान खा रहा है, एक कीड़ा मेरी जुबान नू चिमटिया होया से। मैनू शर्म आई कि मैं तेरे सलाम दा जवाब देन वास्ते जुबान हिलावा, मेरे खुदा दा मेहमान डिग ना पवे, किते कीड़ा मेरी जुबान तो लुढ़क ना जावे, फिसल ना जावे। लिहाजा हुण ओ कीड़ा दूसरी साइड ते चला गया, मेरी जुबान वेली सी, हुण मैं तेरे सलाम दा जवाब दिता। आली वकार हजरत जनाबे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दी बारगाह अंदर कितने भी लोग सन इधर उधर हो गए, सारियां ने साथ छड़ दिता। हत्ता के हजरत सगे भैणा भरा रिश्तेदार सारे साथ गए, हत्ता के जनाबे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दे महल्लेदारा ने इकट्ठे होके फैसला कीता, बाबे अय्यूब नूं इह जिहड़ी बीमारी लगी है इन्हां ने बचना नहीं जे, इह अछूत बीमारी है, किधरे साडे बच्चियां नूं वी इह बीमारी लग ना जावे। लिहाजा अय्यूब नूं चुको ते बाहर पिंड तों जिथे कूड़ा सुटने आ उत्थे सुट के आवे आ। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नूं उठाया, हजरत गिरामी बार जिथे लोग कूड़ा सुटते ने, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नूं उत्थे छड़ के आ गए। अल्लाह दे नबी दे होठ ते फिर भी शिकायत कोई नहीं, जदों भी जुबान हिलदी है जुमला निकलदा है अल्हम्दुलिल्लाह। चल मौला जिवें तू राजी है उवें तेरा नबी भी राजी है। हजरत गिरामी हजरत अय्यूब नूं सारे छड़ गए, पर बीबी रहमाह ये हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दी बीवी, ये पीछे पीछे अय्यूब अलैहिस्सलाम दी खिदमत विच कमर बसता। हजरत मैं तुहाडे वर्गे सियाणे बंदिया कोलों सुनिया है, मुश्किल पवे ते यार पहचान जांदे ने कि जे बंदा दाइमी बीमार हो जावे, गरीब हो जावे ते बीवी
बीवी की वफा का भी कच्चा चिट्ठा खोल के सामने आ जाता है। हजरात कई बीवियां होंदिया ने शोहर की दौलत नाल प्यार होंदा है, शोहर के हुस्न जमाल नाल प्यार होंदा है। जो ही खुदा ना खासता एक्सीडेंट होया, खामन दियां लत्तां टुटियां, अपने भरावां नूं जाके दसिया मैनूं तलाक लै देवो। जो ही खामन दियां फैक्टरियां विकियां, कारोबार च घाटा आया, जिस फौरन अपनी मां नूं जाके कह दिता, अम्मा मैं उस मुफलिस नादार बंदे नाल गुजारा नहीं कर सकदी। पर हजरत रहमा बिनत इब्राहिम ने हजरत अय्यूब पाक दा साथ ना छड़िया। ओ छड़िया भी छड़दी भी किंज, नबी दी बीवी भी है, नबी दी पोती भी है। हजरत यकूब ते यूसुफ दी पोतरी है, अय्यूब दी बीवी है, साथ कीवें छड़ दे। हजरत गिरामी रोज ताजा पानी भर के ले आंदियां ने, रोज खाना लिया के पेश कर दियां ने, कपड़े धोंदियां ने, लोकां दे बस्ती विच जाके पांडे मार दिया ले। ओ नबिया नबियां दी पोतरी वेखना, मेहनतां ते मजदूरियां पे कर दी है, घर घर जाके बर्तन साफ करके शाम नूं उजरत दे तौर ते जो मिलदा है ताजा खाना लेके बना के पका के हजरत अय्यूब के मुंह विच लुकमे तोड़ के बीबी पांदी है। हजरत अय्यूब राजी रहंदे ने, अल्लाह दा जिक्र करदे रहंदे ने। हजरत गिरामी फिर एक दिन बस्ती वालियां ने आखिया, हुण रहमा नूं भी कदी अपनी बस्ती विच वड़न ना देवियो, इहदे वजूद विच भी अय्यूब दी बीमारी दे जलसीम आउणगे। साडे बच्चे, साडियां बीवियां, साडियां मावां किधरे बीमार ना हो जावण, सानू ਸਾਡੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਇਹ ਅਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਗਿਰਾਮੀ ਜਨਾਬੇ ਰਹਿਮਾ ਹੁਣ ਦੂਸਰੀ ਬਸਤੀ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਫਿਰ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਇਹ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਯੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕਸਮ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਆਪਣੀ ਬੀਬੀ ਨੂੰ, ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਸਿਹਤਮੰਦ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤੈਨੂੰ 100 ਕੋੜੇ ਮਾਰਾਂਗਾ। ਸੁਣੀਏ ਨਾ ਗੱਲ, ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮੈਂ ਮੁਖਤਸਰ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ क्यों ए जुमले बोले। तीन वजूहात ने तफसीर दिया किताबां अंदर। नंबर एक हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम इधरों सख्त बीमार ने, लेकिन अल्लाह की याद विच हर वेले गुम रहिंदे ने, खलोण की ताकत नहीं। दो रस्सियां रखियां ने, एक रस्सी नूं इधर हाथ पाउंदे ने, एक इधर हाथ पाउंदे ने, ते जोर ला के खलो के अल्लाह की इबादत करदे ने। अच्छा, हुण चूंकि मजदूरी देनी छड़ दित्ती जनाब रहमा नूं, लोकां ने बस्ती च वड़ना वड़न तो मना कर दिता, छुट्टी करा दित्ती हर बंदे ने। हुण बीबी रहमा ने ओ रस्सियां चुकियां कि अय्यूब दी जान की जाती है, रस्सियां सेल कीतियां, जो रोटी पानी मिलिया लिया के हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नूं पेश कर दिता। आपने पुछिया ये रोटी कित्थों आई है, नबी दी पोती सी, हुण झूठ ते नहीं सी ना बोल सकदी। ओह साडियां औरतां ने जिहड़ियां गल गल खामद नाल झूठ बोलदियां ने, अल्लाह सानू साडियां बीबियां नूं और साडियां धीआं नूं, साडियां बहू बेटियां नूं ते मावां भैणां नूं सच बोलण दी तौफीक अता फरमाए। सच्ची गल दस दित्ती सरकार, ओह जिहड़ियां दो रस्सियां जिन्हां नूं फड़ के खलोंदे सो मैं वेच दित्तियां ने। हजरत अय्यूब अलैहि सलाम नूं गुस्सा लगा, गुस्सा चढ़ गया, जलाल च आ गए। फरमाया मैनूं इक वारी ठीक होण दे, मैं तैनूं 100 कोड़े मारांगा। इक रिवायत। दूसरी रिवायत, हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दी बीबी अपने सिर दे बाल मींढियां उतार के बेच दित्तियां कि किधरे भुखे हजरत अय्यूब दा दम ना टुट जाए। हजरत वफादार बीवियां जान भी देनी पैण ते खामद दा वास्ते दे देंदियां ने। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दी बारगाह च खाना लैके आईयां तफसीर दीयां किताबां विच मौजूद है, बिलखसूस अल्लामा इब्ने कसीर दी किताब अल बिदाया वन निहाया विच भी मौजूद है। हजरत आपने वेखिया सिर दे उत्ते बाल नहीं, फिर मैं की होया, अर्ज कीता सरकार मैं बाल बेच दिते तुहाडी रोटी वास्ते। हजरत अय्यूब पाक नूं गुस्सा लगा, फिर मैं मैनूं ठीक होण दे, मैं तैनूं 100 कोड़े मारने। तीसरी रिवायत, इबलीस ने एक तबीब दा भेष बदलिया ते बस्ती विच आ गया ते दवाइयां रख के मुख्तलिफ किस्म दियां ते आवाज़ां पिया लाउंदा है वी खारिश दी दवाई लै लो, अंधेपन दी दवाई लै लो, मिर्गी दी दवाई लै लो, फलानी बीमारी दी दवाई लै लो, ते मुतासर करना
दसना चाहते हजरत अय्यूब की सौजा नूं आप करीब तो गुजरिया औरतां चूंकि जल्दी मुतासर हो जांदियां ने छेती गल दी तह तक नहीं पहुंच पांदियां सोचिया कि शायद कोई तबीब ऐसी दवाई भी रखदा होवे कि मेरा शोहर अय्यूब सही हो जाए क्योंकि इंसान की शक्ल विच तबीब बन के आया सी करीब आईया बाबा कोई दवाई ऐसी भी है जिसम विच कीड़े चले हो मेरे शोहर शोहर दे जिसम च कीड़े चले ने अल्लाह दा नबी है अय्यूब नाम है लेंदे चढ़दे उहदी सखावत दीआं तुम्मां सन पर माड़ा वक्त आया अल्लाह ने इम्तिहान लिया है सिर्फ सिर्फ हड्डियां ते रगां रह गईआं जिसम दा सारा गोश्त कीड़िया ने खा लिया है कोई इलाज इबलीस दे अगे मौके दी ताड़ विच सी कहण लगा बीबी इलाज है 100% तेरा शोहर ठीक कर देंगे लेकिन असा तेरे को मुआवजे कोई कीमत नहीं लैनी एको चीज लैनी है। हजरत बीबी रहमा के चेहरे से मुस्कुराहट आई मैं अपनी जान भी देवांगी अपने वफा शियार खामद वास्ते की मंगना चाहना है शैतान कहने लगा बस अपने शोहर नू कह देवी जदों शिफा मिल जाए मेरे सामने खलो के एक बारी इंज कह देवे कि मैनू रब ने शिफा नहीं दी तबीबा तू शिफा दी ले मेरा मुल पै जाएगा बीबी रहमा उठिया दौड़ लाई हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दी बारगाह च पहुंचियां हाथ जोड़ के क्या ऐ नबियां दे पोतरिया हुण मैनूं रोकी ना उस तबीब कोलों दवाई लैणी ते बस ऐ उहदा मुआवजा है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नूं गुस्सा लगा आपने फरमाया मैनूं ठीक होण दे मैं तैनूं 100 कोड़े मारने ने। हजरत फिर एक कसम अल्लाह दे नबी दी पूरी के जोई आखिर ते जाके मैं वजाहत करनी है लो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम आप दे पूरे जिस्म विच कीड़े चल गए पूरे वजूद नबुव्वत च कीड़े चल गए हजरत हत्ता के गोश्त सारा खा लिया हड्डियां और रगां ते नाड़ां रह गईयां पर फिर भी हर वेले जुबान पे अल्लाह अल्लाह दा जिक्र है आली वकार हजरत हुन जनाबे अय्यूब अलैहि सलाम दा पैमाना सबर किंज लबरेज होया 7 साल गुजर गए 7 साल ते 7 दिन पूरे हो गए अज बीबी दे पैमाना सबर नु थोड़ी जी हलचल होई ते कदम चुन कहदियां ने प्यारे अय्यूब अल्लाह दा बड़ी उच्ची शान वाला नबी है नबियां दा पोतरा दोतरा है बस एक बारी अल्लाह करीम कोलो शिफा मंग लै मेरा यकीन है अल्लाह सेहत अता कर देवेगा एक बारी चोली फैला के अल्लाह कोलो शिफा मंग लै। हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दियां चीखां निकल गईयां फरमाया बीबी रहमत बस मैनूं इन्नी गल दस मेरे रह के ऐश किन्ने साल कीती हो किन्ने साल आसाइश दे गुजारे ने हर सहूलत साडे कोल मौजूद से कितने साल बीबी रहमा हिसाब लगा के कहदियां ने 70 साल अय्यूब पिछे कमर ते हाथ रख के कहंदे ने रहमा बस सबर दा दामन न छड़ी जे असी 70 साल आसाइश दे गुजारे ने कम अज कम 70 साल आजमाइश दे गुजार लई है फिर अल्लाह दी बारगाह विच झोली अड के दुआ मंगदे भी सोने लगांगे नाले रहमा हर बंदे नूं मुसीबत नहीं आउंदी महबूब दियां भेजियां होईयां मुसीबतां हर मुहिब दा मुकद्दर ते नसीब नहीं होंदियां आपने अल्लाह कोलों शिफा न मंगी हजरत फिर पैमाना सबर किंज लबरेज होया उलमा लिखदे ने पहली वजह ते ए सी कि हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दे दिल नूं इक कीड़े ने चमड़न दी कोशिश कीती हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दिया चीखा निकल गई अर्ज कीता मौला मैनू तकलीफ होई है चल एक दिल सी दिल विच तेरी याद सी मौला दिल नू कीड़िया दे हवाले लगर क्योंकि इस दिल विच मेरा महबूब वसदा चुनांचे फिर इस शिफा की दुआ मंगी और दूसरी रिवायत कुतुबे तफसीर विच मौजूद है 93 साल कुल उम्र सी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम दी ते कुल 3 बंदे ईमान ले आए तिन्ना विचों एक बंदा मुर्तद हो गया राहे इर्तिदाद दा मुसाफिर हो गया हजरत गिरामी जदों एक बंदे ने इलहाद दा इर्तिदाद दा रस्ता इख्तियार किया लोगों विच बह के चुगलियां करन लग पिया इशारा करके कहंदा लोको वेखो कूड़े करकट दे ढेर ते जिहड़ा
बंदा पे आए एक कहता है मैं अल्लाह का नबी हां जे अल्लाह का नबी होवे इहदे जिस्म विच कीड़े क्यों चलन जे अल्लाह का नबी होवे रोटी नूं क्यों तरसे अल्लाह का नबी होवे मुश्किलात इहदे इर्द गिर्द क्यों रहण जे अल्लाह का नबी होवे अल्लाह इहदे गम क्यों ना टाल देवे लोको ए झूठा नबी जे ए झूठा झूठ वड्डा दावेदार जे हजरत अय्यूब अलैहि सलाम ने जदो ए जुमले सुने अल्लाह दी बारगाह विच रो के कहंदे ने मौला कल मेरे तक सी मैं सात साल ते सात दिन सबर कीता पर मौला हुण गल तेरी आ गई है मैनू तू भेजया है सच्चा नबी बना के मौला लोग बेगैरती दियां हद्दां तक पहुंच गए ने ये मेरी नबुव्वत ते नहीं तेरे भेजण ते शक पे कर दे ने अन्नी मस्सनी यद्दुल्लु व अंत अरहमुर राहिमीन ए अल्लाह मैनू तकलीफ पहुंची है इस बंदे दे जुमले ने मैनू डाडा दुख दिता है ए राहिमीन विचो अरहम ए रहम करण वाले या रब्बा हुण मैं कहना वा मैनू शिफावां दे दे इधरों हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दी जुबान ते जुमले आए रब्बे करीम दी रहमत झूम उठी फरमाया ऐ अय्यूब अरसा दराज तो साडी रहमत इस चीज दी मुंतजर सी जदों तेरी जुबान ते लफ्ज़े शिफा अदमा तो निसार कर दईए ए अय्यूब जिते तू शिफा ली देड़ी ते होर किन्नू देड़ी ए सत साल ते सत दिन सबर करन वालिया लै हुणे वेख असीं की करने हां अल्लाह दा कुरान सुनियो 23वां पारा सूरह स्वाद आयत नंबर 41 42 43 44 बादुकुर अब्दना अय्यूब इज़ नादा रब्बह नी मस्सनी अश्शैतानु बिनुस्बिम व अदा अल्लाह फरमांदा ए मेरे महबूब कालियां जुल्फां वाले मुस्तफा साडे बंदा खास जनाबे हजरत अय्यूब अलैहि सलाम दा जिक्र गैर करो उन्हां नूं याद करो जदों उन्हां ने सानू पुकारिया आखिया मौला मस्सानी या शैतानु मौला मैनू शैतान ने आके मुसीबतां दा शिकार कर दिता है मौला हुण मैनू शिफावां दे दे मैं ये तकलीफ बर्दाश्त कर लैंदा पर मौला शैतान दे पिछे लग के दुनिया ने मैनू ताने मारे ने हुण जुमला जुमला सुनी आयत नंबर 42 और कोबेरे जलीका अल्लाह ने इरशाद फरमाया अय्यूब हुण घबराई ना जिथे खलोता है ना इसे जगह ते खलोतियां खलोतियां धरती ते इक पैर ते मार के विखा हजरात अल्लाह वैसे भी शिफा देने ते कादिर है पढ़े लिखे दोस्त बैठे हो बच्चे बैठे हो स्कूलां ते कॉलेजां ते यूनिवर्सिटीयां दे स्टूडेंट्स बैठे हो अल्लाह वैसे भी शिफा देने ते कादिर सी पर अल्लाह करीम दा इरादा है पता लगे ओए साडे तू जिहड़े सदके हो जांदे ने असीं उहनां दीआं पैरां दीआं ठोकरां विच वी शिफावां रख दिंदे आ हजरत अय्यूब अलैहि सलाम नूं हुक्म दित्ता गया और खुद भी दिखली का आदा मुग्तसल बारिदों वशराब ऐ प्यारे अय्यूब अपने प्यार पैर नू प्यार नल जमीन ते मार ठोकर मार जदों हजरत अय्यूब ने ठोकर मारी ठंडे मीठे पानी दा चश्मा ठंडे मिठे पानी का चश्मा रवा हो गया रब्बे करीम करीम दी कुदरत ने मुस्कुरा के फरमाया ऐ अय्यूब तेरे नहाण वास्ते ते पीण वास्ते पानी है हजरत अय्यूब अलैहि सलाम ने पानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के पीता जिस्म दे अंदर जितना जहर सी जितना हजरत बीमारी ते जितनी अलालत सी सारी खत्म हो गई फिर अय्यूब अलैहि सलाम ने अल्लाह दे हुक्म नाल पानी विच उतर के गुसल किया जिल्द दी जितनी बीमारी सी सारी चश्मे दे पानी नल बह निकली हजरत अय्यूब चश्मे चो बाहर निकले हुस्न भी है जमाल भी है तंदुरुस्ती भी है सेहत भी है शबाब भी
हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने शबाब वेखिया अपने आप वल हुस्नो जमाल दा पैकर बनिया होया वेखिया ते इधर नजर उठाई ना ते आप दी बीबी रोटी लैके सारा दिल मेल पकर के पौने विच रोटी लैके आई है वेखिया चश्मा जा रही है चश्मे के किनारे ते एक हसीनो जमील मर्द बैठा होया है बीबी मत्थे ते बुढ़ी जो हो गई बेचारी खामद पीछे बुढ़ी जो हो गई अखां दी बिनाई भी कमजोर हो गई कमर भी चुक गई खिदमत कर करके मत्थे ते हाथ रख के कहंदी है ऐ मर्द मेरा अय्यूब किथे वे इत्थे हड्डियां दा ढांचा इत्थे कमजोर जिहा बुजुर्ग मेरा शोहर जिहदे नाल मैं निकाह दे बोल पड़े ने मेरा शोहर अल्लाह दा नबी अय्यूब सी वैसे मैनूं शकल ते तेरी भी ओदा दे वर्गी लगदी है पर तू ते सोहना जवान है तू ते हुस्न जमाल दा पैकर है मेरा खामद ते बूढ़ा सी ओदे जिस्म ते हड्डियां ही सी नाड़ा ही सी गोश्त नहीं सी वेखे आई मेरा बुजुर्ग खामद किधर गया है हजरत अय्यूब ने हाथ पकड़ के करीब कीता फरमाया मैनू वेख लै याकूब दिए पोतरिए तेरा खामद अय्यूब मैं ही आ अल्लाह दा नबी अय्यूब मैं ही हां मैनू ही अय्यूब कहंदे ने हजरत रहमा कहंदियां ने तब्दीली की जाई उंगली नाल इशारा करके अय्यूब कहंदे ने ओ जिन्ने सारा कुछ लिया सी उन्हें वापस दे दिता। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया मौला हुण मैं बुढ़ा हो गया सां जवान हो गया वा हुस्न वापस आ गया जमाल वापस आ गया है मेरी खिदमत करन वाली मौला इन्नू भी ते कुछ दे ना। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अखां बंद करके खोलियां बीवी दा हुस्नो शबाब भी वापस आ गया जमाल वापस आ गया जवानी वापस आ गई बिनाई वापस आ गई खमीता कमर टेढ़ी कमर सीधी हो गई। हजरत अय्यूब ने पकड़िया हाथ रहमा बीबी दा ते दौड़े अपने खेतां दे कोल पहुंचे वेखिया खेत जिहड़े 7 साल पहले उजड़ गए सन दोबारा वस गए जड़े सड़ गए सन दोबारा हरे परे हो चुके ने खेतां दे अंदर लहलहा रही ने खेतियां लहलहा रही ने सब्जियां लहलहा रही ने नन्ने नन्ने पौधे सिर कढ़ रहे ने दरख्तां उत्ते डालियां फलां नाल लदियां होईयां फजावां नाल इचकेलियां पईयां करदियां ने। अल्लाह दा कुरान नक्शा खिंचदा बाबा रब ना लहो अहलहो मिसलहो माहुम रहमतम मिन्ना व ज़िक्रा लिउलिल अलबाब। अल्लाह फरमांदे असी अय्यूब अलैहिस्सलाम नूं जिन्नियां भेड़ां लईयां सन ओह भेड़ां अता कीतियां जिन्नियां बकरियां असी लईयां सन ओह सारियां अता कीतियां जिन्नियां मज्जां ते गावां लईयां सन ओह अता कीतियां जिन्ने धीआं ते पुत्तर लए सन सारे अता कीते ते जिन्नियां जमीनां लईयां सन ओह अता कीतियां व मिसलहुम माहुम ते जिन्नियां ओह चीज़ां वापस कीतियां जिन्नियां लईयां सन ओह वापस कीतियां ओहदे नाल ओहना कुछ होर भी अदा कर छड़िया। हजरत गिरामी जनाबे अय्यूब ने दौड़ लाई रहमा नूं नाल लिया अपने मकान ते पहुंचे वेखिया मकान आलीशान महल जड़ा 7 साल पहले इबलीस ने ढा दिता सी अपनी असली शक्ल च मौजूद है अंदर गए बीवियां भी मौजूद ने बच्चे भी मौजूद ने पोते पोतियां नवासे नवासियां भी मौजूद ने। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नूं अल्लाह करीम ने सारा कुछ दोबारा अता कर दिता। हुण अय्यूब अलैहिस्सलाम सलाम नु अपनी ओ कसम याद आई मौला मैं मुआफी चाहना वा गुस्से विच आके मैं अपनी बीबी नु कह बैठा कि मैं तेनु 100 कोड़े मारांगा पर मौला मैं कोड़े मारना नहीं चाहंदा ये मेरी वफादार बीबी ने मेरियां सावां नाल सावां लईया मेरे दुख दर्द विच शरीक होके 7 साल गुजारे मौला हुण मैं की करां। अल्लाह दा कुरान नक्शा खिंच जाए अल्लाह कहंदा है मैं इरशाद फरमाया वखुद बिया देख सन फद रिपी ही वला तहनस अय्यूब असा तेनु ऐसा तरीका दसना है तेरी कसम भी नहीं टूटनी तेरी बीवी नु तकलीफ भी नहीं होनी।
मौला की करा। फरमाया तू क्या सो कोड़े मारने ते नबुव्वत दी जुबान दी कसम ही असा झूठी नहीं होण देनी। प्यारे अय्यूब तू इंज कर एक झाड़ू लै तिनकियां वाला बेजरर तिनके जिन्हां नाल नुकसान ना होवे। सौ तिनके लैके मुढ़ ते लपेटो रस्सी झाड़ू बना के लाड ते प्यार नाल एक वारी पुश्त ते मार दियो तुहाडी कसम असीं पूरी कर देंगे। हजरत गिरामी जनाब अय्यूब अलैहि सलाम नू अल्लाह ताला ने सारा कुछ जो लिया सी अता कीता और ओदे नाल नाल उतना कुछ ही होर अता कीता। तकरीर मुक गई हजरत। इस पूरी दास्तान दर्द विचों सानू सबक की मिलिया। सबक ए मिलिया सबर दा फल मिलदा है ते मिठा मिलदा है। हजरात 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 इस पूरी दास्तान दर्द विचों ए भी सबक मिलिया कि अल्लाह दे नबियां नू अल्लाह ने आजमाया ते ओ 100% पूरा उतरे। और ए भी सबक मिलिया हजरात नीतां सचियां होण ते मुरादां मिल जांदियां ने ते ए भी सबक मिलिया दौड़ धूप करन नाल कम नहीं बनदा। मेहनत करी दी है हलाल तरीके नाल लेकिन रिज़्क ओ जिहड़ा उस खालिक ने नसीब विच लिखिया है। दुनिया दे किसे कोने ते चला जा जेड़ा रिज़्क उस राजी के कायनात ने मेरी तेरी किस्मत विच लिखिया है मिल के रहना है। इसे वास्ते मैं लिखिया है कि जिस हाथ ने बनाया आदम ने उस हाथ दे बनाने तो सदके सितारा है विखावे जड़ा सारिया राह विखाण तो मैं सदके ते भुखा सौन नहीं भुखा सौन नहीं देंदा जेदा फजल मैनू रज के खवान तो मैं सदके ओ ते रज के खवान तो सदके जरा पाल दाए पत्थर विच की जयन ओ ते रिजक पहचान तो मैं सदके। अपनी राय मैनू जरूर दिया करो। तबीयत तुहाडे सामने सी जिस तरह की तकरीर हुई अल्लाह पाक कबूल फरमावे। मैं पिछले जुमे भी अर्ज किया सी इंशा